تو ये वाली साइड ये भी न्यू काम है। मत यार कहा करें कि सऊदी अरबिया के अंदर काम नहीं मिलता, हम फारग बैठे हुए हैं। सच में यहाँ पर ये तकरीबन 3-4 किले ज़मीन है ये वाली। तो यहाँ पर माशाल्लाह बहुत सारे आदमी काम कर रहे हैं। अभी यहाँ पर शटरिंग का काम और स्टील फिक्सर का काम रेडी है। अभी ट्राला थोड़ी देर पहले स्टील उतार के गया है। और ये जो साइड है यहाँ पर मौजूद हम काम कर रहे हैं। ये वाला मैं आपको रास्ता मैं इख्तियार करूं तो जहाँ से चलूँगा मैं आगे था, आगे थोड़ा वो सामने वो ऊँट रखे हुए हैं, वहाँ पर बकरियाँ मौजूद हैं, वहाँ पर मुर्गियाँ मौजूद हैं। देख सकते हैं ये हैं मज़रे, जिसको बाड़ा भी अपने मुल्क में कहते हैं। यहाँ पर सऊदी लोगों ने अपने ऊँट रखे हुए हैं। देख सकते हैं वहाँ पर पाकिस्तानी घूम रहा है जो कि यहाँ पर ऊँट की रखवाली करते हैं। इस बंदे को कहते हैं मज़रा आमन। तो यहाँ पर आज हम मौजूद हैं। ये देख सकते हैं सादरे मज़रे, सारे भी जितने मज़रे हैं यहाँ पर ऊँट रखे हुए हैं, बकरियाँ हैं, ऊँट हैं, यहाँ पर चर रही हैं। अभी इस टाइम जो है ना कुछ ऊँट निकले हुए हैं चरने के लिए। तो जो दूध देने वाले हैं, जिनके बच्चे छोटे हैं, वो ऊँट यहाँ पर अभी मज़रे के अंदर मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, वेलकम माय यूट्यूब चैनल अरबिन फो। दोस्तों और प्यारे भाइयों, आज हम मौजूद हैं वहाँ पर जहाँ दमाम शहर की मतलब कोई भी गाड़ी एक्सीडेंट होती है या ख़राब होती है, चलने के काबिल बिल्कुल नहीं रहती, बेकार हो जाती है, तो यहाँ पर वो लाई जाती है। उस इलाके के अंदर मौजूद हूँ, यानी सनाइया के तशलिया के इलाके के अंदर हम मौजूद हैं, जहाँ पर दमाम शहर की या खबर शहर की जितनी भी गाड़ियाँ बेकार हो जाती हैं ना, चलने के काबिल नहीं होती, ये जो एक्सीडेंट हो जाती हैं, तो वो स्क्रैप वाले ख़रीदते हैं, तो यहाँ पर लेकर आते हैं जहाँ आज हम मौजूद हैं। तो यहाँ पर ये साइड है जो कि इस वक्त हम यहाँ पर काम कर रहे हैं। और मेरे बैक साइड पर आप ज़रा देखेंगे ना, ये एक ड्रामा जो सुबह सुबह मेरे साथ हुआ वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये मेरे पीछे सब यहाँ पर पाकिस्तानी ऊँट जो रहते हैं, यहाँ पर जो भाई मदरा के काम करते हैं, ऊँट चलाते हैं यहाँ पर, ये सब कुछ यहाँ पर है। या आज सहरा का इलाका है, यहाँ पर नज़दीक नज़दीक कोई भी घर नहीं है, कोई भी मतलब चीज़ नहीं है। इस रोड, ये वाला जो रोड है ना, ये जो रोड आप देख रहे हैं, इसके बाद कोई भी यहाँ पर चीज़ नहीं है, स्वाई यहाँ पर मदरा ऊँट बकरियाँ रखने वालों के अलावा कोई चीज़ इस इलाके में नहीं है। तो मैं जो अपनी साइड है कंस्ट्रक्शन साइड, वो ज़रा मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि इस वक्त अपनी कंस्ट्रक्शन साइड आपके साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पर इस वक्त सिर्फ ट्राले ही नज़र आएंगे बड़े बड़े, जो कि स्क्रैप लेकर जाएंगे और लेकर ही आएंगे। ये उस तरफ ये रोड वो है, सिर्फ यहाँ पर यही चीज़ें आपको नज़र आएंगी। तो खैर, ये मेरे बैक साइड पर हो गया इस तरह। तो ये वाली साइड ये भी न्यू काम है। मत यार कहा करें कि सऊदी अरबिया के अंदर काम नहीं मिलता, हम फारग बैठे हुए हैं। सच में यहाँ पर ये तकरीबन 3-4 किले ज़मीन है ये वाली। तो यहाँ पर माशाल्लाह बहुत सारे आदमी काम कर रहे हैं। अभी यहाँ पर शटरिंग का काम और स्टील फिक्सर का काम रेडी है। अभी ट्राला थोड़ी देर पहले स्टील उतार के गया है। और ये जो साइड है यहाँ पर मौजूद हम काम कर रहे हैं। मैं आपको बताते चलूँ, चलिए ज़रा मैं आपके साथ आगे चल के शेयर करता हूँ। ये मुझे एक सामने ट्राले आ रहे हैं कंस्ट्रक्शन साइड। सुबह पे आता क्या हुआ, यहाँ पर यमनी शटरिंग का काम कर रहे थे, उनके साथ मेरी सुबह सुबह बात एक दो हुई, तो उन्होंने बोला नहीं तुम यमनी हो। मैं बोला नहीं मैं यमनी नहीं हूँ। उन्होंने बोला तुम्हारा लहजा बिल्कुल सेम सेम मसरी है और शक्ल तुम्हारी लगती है यमनी हो जैसे। मैं बोला ऐसा कोई सीन नहीं है, मैं पाकिस्तानी हूँ। वो मान ही नहीं रहे थे, बोलता नहीं नहीं, वो 5-6 बंदे थे यमनी, वो बोलते नहीं तुम यमनी हो या तुम पाकिस्तानी नहीं हो या तुम मसरी हो। मैं बोला नहीं यार मैं, वो बोलता है इकामा दिखाओ। यकीन कर ही नहीं थे। फिर मैंने अपना उनको इकामा दिखाया, फिर उनको यकीन हुआ कि हाँ यार तुम हाँ पाकिस्तानी हो। लेकिन वल्ला इंत आरफ कुल शै अल अरबी मिया वल मिया। انا اقول لك ايوه ايوه تمام. انا شغال مع مصريين جماعه على طول في شغل 11 سنه في السعوديه. انا اشتغل مع مصريين دائما على طول. میں نے بولا میں 11 سال سے یہاں پر موجود ہوں اور اللہ تعالی مصریوں کے ساتھ کام کرتا ہوں، اس لیے کہ مجھے عربی اچھے طریقے سے آتی ہے۔ بولتے ہیں ہاں واللہ ماشاء اللہ انت میاں میاں۔ بعد میں چلو تعریف شریف ہو گئی، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں۔ اور یہ جو میری صبح صبح نا سب مان ہی نہیں رہے تھے۔ پھر بنگلہ دیشی بھائی تھے میرے ساتھ جو کام کر رہے تھے نا، انہوں نے بھی بتایا یار نہیں یہ پاکستانی ہے۔ بولتا ہے نہیں نہیں ہاں تو معافی پاکستانی ہے، هذا مصری ولا یمنی بس۔ میں بولوں شوف اقامتی انت عارف البات۔ انہوں نے اقامہ دیکھا، وہ بولا ہاں ٹھیک ہے تم پاکستانی ہو۔ تو یہ والی سائڈ ہے جو میں آج آپ کو دکھاؤں گا۔ ہم اتنی جلدی نہیں جانے والے، آج اوور ٹائم لگے گا۔ ممکن ہو سکتا ہے رات کے 8 یا 9 یا 7 بج جائے، ہماری پکی بات ہے 8 ڈیڑھ دیہڑی لگے گی۔
सब मिले के 100 रुपया ऑफर मिलेगा, बताना नहीं किसी को। तो ये वाली जितने भी ऊपर बीम देख रहे हैं ना, ये सारा जो ऊपर जो लकड़ी हुई लगी हुई है ना, ये वाला बीम अब टांका लगेगा, ओवर टाइम लगेगा। रात 8-9 बज जाएंगे, पता नहीं 7 बजेंगे, अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन ये ख़त्म करके ही जाना है। तो टांका लगाना है हमने, इस पाकिस्तानी ने टांका लगाना है। 3 दोस्त हैं बांग्लादेशी भाई, इन्होंने क्या करना है, स्टील रखना है, रिंग डालना है, बस ये करना है। सिर्फ इन्होंने क्या करना है, स्टील ऊपर रखना है, 4 ऊपर स्टील आएंगे और 4 नीचे आएंगे और 3 ऊपर स्टील होंगे, फिर इसके अंदर 5 मीटर में 5 रिंग डाले जाएंगे। तो मैंने ये टांका लगाना है ऊपर भी और नीचे भी। तो मैं आपको दिखाता चलूँ, आपको ज़रा पता चल जाए कि यहाँ पर पाँव रखने की भी जगह है या नहीं। तो मैं किस तरीके खड़ा होकर यहाँ पर टांके दोनों तरफ मुकम्मल करता हूँ, फिर बॉटम भी यानी कि नीचे वाले स्टील ही बांधने हैं। तो ये ख़त्म करना है सारा, देख सकते हैं साइड कितनी बड़ी है माशाल्लाह। तो ये ख़त्म करने हैं। ये मुरब्बे आप देख रहे हैं, इन मुरब्बों के ऊपर मैंने पैर रखना है, ये देख सकते हैं कहीं कहीं जोड़ लगे हुए हैं ना, बाकी इन मुरब्बों के ऊपर मैंने पैर रख के टांके ऊपर लगाने हैं, आप अंदाज़ा कर लीजिए। तो 3 बंगाली भाई दोस्त जो मेरे हैं वो स्टील रखेंगे और रिंग डाल के देंगे, तो अकेला पाकिस्तानी यार ये मारेंगे पाकिस्तानी को, लगता है इस तरह काम करवा करवा के। बोलते हैं तुमने सिर्फ टांका लगाना है, हाँ ये मुझे पता है। इन बांग्लादेशी भाई जो हैं स्टील नहीं उठवाते मेरे से, मेरे को मालूम है, क्योंकि इनको मालूम है ये टांका स्पीड से लगाता है। तो टांका स्पीड से लगाएगा, ये मुश्किल नहीं है टांका लगाए, हम स्टील रखेंगे, तरतीब जो भी करनी होगी करेंगे। मैं बोला चलो मुश्किल नहीं है, नो प्रॉब्लम, हम लगाएंगे टांका, नो प्रॉब्लम। तो ये भाई ऐसे ही कर रहे हैं, ये स्टील रख रहे हैं, रिंग डाल के दे रहे हैं, और मेरा काम है पीछे पीछे से टांके ऊपर भी और नीचे भी लगा कर देने हैं। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह ताला करना चाहिए, रिज़्क़ अल्लाह ताला दे रहा है, जैसे भी जिस भी हाल में हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। तो ये साइड, ये जो आप देख रहे थे, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह ये साइड है, ये बीम बांधना है। इसके ऊपर जो आप कॉलम देखेंगे ना, ये वाले जो कॉलम देख रहे हैं 6-6 स्टील वाले जो ऊपर नज़र आ रहे हैं, इनके ऊपर कॉलम रखे जाएंगे। तो ये जो गार्डर नज़र आ रहे हैं ना, गार्डर इनके बराबर हाइट होगी बस। उसके बाद आगे चल के आपको दिखाते चलें, आगे देखें ज़रा सामने, एक तो ये वाला मसना है ना, मसना नहीं है यार, ये वाला मसना नहीं है, मस्तौदे बन रहे हैं। यहाँ पर शायद तसलिया बनेगा, तो क्योंकि यहाँ पर हो सकता है शायद एक्स्ट्रा क्रैब वाली जो गाड़ियाँ हैं ना, स्क्रैब का काम होगा ये यहीं पर होगा। उसके बाद ये तो एक अलहदा है, उसके बाद दूसरी तरफ जो है वो दूसरे रोड की तरफ ओपन होता है, ये वाला इस रोड पर ओपन होता है, उस दूसरा वाला दूसरे रोड पर ओपन होता है। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा खासा काम, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं यार, अल्लाह ताला रोज़ी दे रहा है। और अगर आप भी आना चाहते हैं, मोस्ट वेलकम, यहाँ पर आएँ, मज़दूरी करें सऊदी अरब के अंदर, मेहनत करें, अपने मुस्तकबिल को बेहतर करें यार। आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं किस तरीके यहाँ पर काम होता है। मैं चलिए ज़रा आगे दूसरे मसौदा में चलता हूँ और आपके साथ शेयर करता हूँ। ये वाली गली है सेंटर में, ये सेंटर में गली है। उसके बाद आगे ज़रा दूसरे वाले में मैं दाखिल होने वाला हूँ, ये वाले में अब दूसरे में आ चुका हूँ। ये देखा, यहाँ पर आप देखेंगे कि कॉलम खड़े हुए हैं, इस वाले मसौदा में के अंदर कॉलम डाल दिए गए हैं और तबूक भी लगा दिए गए हैं। ये भाईजान इसी तरीके उसमें भी कॉलम खड़े किए जाएंगे, और जितनी जितनी हाइट होगी ना इसकी, ये गार्डरों की, इसके बराबर बराबर स्टील काट के लगाए जाने हैं, और मीटर में 5 रिंग डाले जाएंगे। और ये गार्डर हैं मेड इन कुवैत, जितना भी सऊदी अरबिया के अंदर जो गार्डर का काम होता है ना, वो सारे कुवैत से आते हैं। जितने भी मैंने जहाँ तक देखा है कि सऊदी अरब के अंदर ये जो गार्डरों का काम जितना भी हो रहा है ना, जहाँ जहाँ मैंने देखा है, ये मेड इन कुवैत के ही हैं, कुवैत से ही आते हैं। मैं ज़रा आपको स्टैंप पे दिखा देता हूँ, ये ज़रा देखिए, नीचे एक स्टैंप देख लीजिए, ये नीचे नीचे देख सकते हैं स्टैंप लगी हुई है, मेड इन कुवैत। ये कुवैत से सारे के सारे गार्डर वहीं से सऊदी अरबिया के अंदर दाखिल होते हैं, यहाँ दुबई से आते हैं। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो आप मेरी वीडियो के अंदर फॉर्म देख रही थी वीडियो स्टार्ट में, जो कि ये वाली सामने आप जो फॉर्म देख रहे हैं, वो जो फॉर्म नज़र आ रही है ना आपको, ये छत के ऊपर डाली जाएगी, ये मेड इन सऊदी अरबिया की है। ये फॉर्म जैसे डाली जाएगी ना, फॉर्म के पास चलते हैं तो आपके साथ शेयर करता हूँ। ये डाली जाएगी और ये छत गर्म नहीं होगा, ज़रा देखते हैं। ये वे देखें माशाल्लाह पहले ही काम रेडी हो चुका है। ये भी काम करना जो गार्डर का है ना, वो अच्छा है, ज़बरदस्त है, बढ़िया है, A1 का माल यार। तो खैर आगे चलते हैं, ज़रा आपके साथ शेयर करते हैं। वो ये है जी वो फॉर्म, ये वो फॉर्म है, ये
ये है वो फोम, ये छत के ऊपर डाली जाएगी। छत गर्म भी नहीं होगा और ज़बरदस्त। फिर उसके बाद हो सकता है शबक डाली जाए 8 मिली वाली, फिर हो सकता है 10 सेंटी ऊपर कंक्रीट होगी बस। शबक मेरे ख्याल में 8 मिली वाली शबक डाली जाएगी, फिर उसके बाद 10 सेंटी इस फोम के ऊपर कंक्रीट होगी, यही मेरे हिसाब से। बाकी तो मुझे ज़्यादा नहीं पता, क्योंकि हर शिरके का, हर कंपनी का, हर मालिक का अपना अपना हिसाब किताब होता है, वो क्या करता है ऊपर क्या नहीं करता। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये मेरा आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। कोई भी अगर सवाल है आपका तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई भी आपका सवाल है ज़रूर कमेंट, अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करते चल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए हम इसको इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा और हम प्रदेश को दुआ में याद रखें। अल्लाह ने के बाद।